गई मेरी दुल्लू को, खांसी आ गई। हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। स्वागत है और ब्लॉग में। कैसे आप सभी लोग? अच्छा कहते हैं आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो बने रहिए आप लोग एंड तक मेरे ब्लॉग में। और देखिए मेरा गुल्लू, अरे मेरे गुल्लू को खांसी आ रही है बहुत तेज से। बाई पियो की खांसी वाली, हाँ पक्का खांसी आ रही है कि झूठ बोल रही हो? दिखाओ खांसी कैसी आ रही है, दिखा। इतनी बड़ी खांसी आ गई, देखो मुंह देखो, इतनी भारी सी खांसी आ रही है। मेरे लाल बहुत खांसी आ रही है मेरे गुल्लू को। खाना खाओगी? हाँ? हाँ? नहीं, खाना खाओगी? अरे नहीं, मेरा गुल्लू खाएगा। खाएगा गुल्लू? अच्छा बताओ कहाँ गए थे घूमने? हैं? हैं? कहाँ गए थे घूमने? जाओ पापा के पास। अच्छा ये पापा के पास जाएंगी, जाओ जाओ।